क्या कर रहे हो भाई? बहुत आवाज आ रही है तुम्हारे घर से। हाँ अब बोलो। अरे क्या बोलूं? तुमने सबकी नींद खराब कर दी। बच्चे हैं, टीवी देख रहे हैं। छोटे बच्चे हैं तो क्या इतना जोर से टीवी लगाएंगे? हमें डरा रहे हैं क्या? मैं जरूरी काम कर रहा था, बीच में छोड़कर आना पड़ा। क्या इतनी रात को कौन सा जरूरी काम कर रहा था? अरे आप छोड़ो, आपको समझ में नहीं आएगा, बूढ़े भी तो हो गए हो आप। चल भाग यहाँ से। आपको इतनी रात को जगना नहीं चाहिए। आपको तो सब पता है। गांव वालों का मानना है कि जंगल में जो कार खड़ी है ना, उसमें एक भूत है। इसीलिए हम सभी लोग डर गए थे। यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। वैसा कुछ नहीं है भाई, वो बच्चे भूतों की फिल्म देख रहे थे। दरअसल ये आवाज वहीं से आ रही है। ये भी क्या मुसीबत है? हाँ तो हम क्या करें? मैं कह दूंगा, आप लोग जाइए। चलो अब सो जाओ। चलो आओ। ऐसी फिल्म तो बिना साउंड इफेक्ट्स के देख ही नहीं सकते। तो बताओ अब हम क्या करेंगे? गोस्ट मूवीज देख देख कर तो मैं बोर ही हो गई हूँ। अब मुझे रियल गोस्ट देखने का मन कर रहा है। रियल गोस्ट देखना है? कहाँ मिलेगा? तुमने सुना नहीं क्या? खेत में एक कार खड़ी है जिसमें भूत है। हम वहाँ जाएंगे कैसे? और हम दादाजी से क्या कहेंगे? हम उनसे कहेंगे कि हम गांव में घूमने जा रहे हैं और ऐसे हम कार को ढूंढ लेंगे। चलो चलो जल्दी। उस तरफ देखते हैं। हाँ चलो उधर चलते हैं। यहाँ तो कहीं भी कार नजर नहीं आ रही है। आखिरकार है किधर? कार तो कहीं नहीं दिख रही। हाँ कहीं नजर नहीं आ रही है। वो देखो घोस्ट कार। तुम्हें डर लगा क्या? नहीं लगा। तुम्हें डर लगा? नहीं लगा। किसी को भी डर नहीं लगा क्या? यहाँ कुछ नहीं है। सब लोग गोस्ट है कहकर हमें यहाँ आने से मना कर रहे थे। हाँ देखो ना, यहाँ तो सिर्फ जली हुई कार है और कुछ भी नहीं है। अरे गोस्ट को लाइव देखने में बहुत मजा आता, पर यहाँ पर तो कोई गोस्ट ही नहीं है। हमने गोस्ट मूवीज में देखा तो है कि रात को 12 बजे ही गोस्ट आते हैं। हाँ तो ये सही तो कह सही रही है। हो। तो फिर हम दिन में आए हैं। दिन के समय हमें गोस्ट कैसे मिलेगा? रात को 12 बजे गोस्ट आते हैं और रात को 12 बजे ही हम मूवीज भी देखते हैं। और ऊपर से दादाजी दरवाजा भी बंद कर देते हैं। तब तो हमारा बैड लक है। इसका मतलब हम गोश्त नहीं देख पाएंगे। मुझे गोश्त देखना ही है। एक आइडिया आया है, सुनो जानवी, पहले हम एक काम करते हैं, कंफर्म करते हैं कार में घोस्ट है या नहीं। पता कैसे चलेगा? हम चारों में से किसी एक का मोबाइल कार में रख देते हैं, फिर रात के 12 बजे हम उस मोबाइल पर कॉल करेंगे और मोबाइल ऑटो आंसरिंग मोड पर होगा। 3 रिंग्स के बाद वो अपने आप कनेक्ट हो जाएगा और अगर सच में इस कार में भूत है तो हमें उसकी आवाज सुनाई देगी। यस, आइडिया तो अच्छा है। अगर हमें आवाज सुनाई दी तो इसका मतलब इसमें पक्का घोस्ट है। लेकिन किसका फोन रखेंगे? और किसका रखेंगे? तुम्हारा। नहीं, मुझे गेम्स खेलने के लिए फोन चाहिए। तुम्हें गेम्स खेलना है या घोस्ट देखना है? अच्छा ठीक है, घोस्ट देखना है। फोन रख दिया, चलो चलते
हाँ चलो। सुनो, हमें बहुत लेट हो गया है। दादाजी हमारी फिक्र कर रहे होंगे ना, हमें घर जाना चाहिए। जानवी, तुम्हारे मोबाइल की बैटरी चार्ज है या नहीं? मेरे मोबाइल की बैटरी फुल है।